हम यहाँ आए हैं कुछ फूल खरीदने के लिए। विवेक भी है उधर। ये वाले फूल लेंगे, ये वाले दिवाली वाले। गमले के साथ नहीं लेने हमने, गमले हैं ये वाले है। यहाँ चमक रहे हैं फूल। डेलिया भी सुंदर है। ये पता नहीं पिटूनिया है कि जीनिया है। काफ़ी बड़ी नर्सरी है। डेलिया भी पूछना जानू एक तो, डेलिया भी पूछना। ये हमने बिना गमले के ले ना, तो के चार दे ना, चार थोड़ी ना यार, हमने बिना गमले के लेने ना, इसको बोल रहा हूँ। सबके तीन है बिना गमले के, सबके दो वाले हैं। जो दो वाले हैं तो चार बूटे के बराबर एक बूटा है। कहाँ गए वो तो पीछे रखे हैं, इसीलिए तो हल्के पीले निकाल दो। मेरे YouTube भैया, मेरे YouTube चैनल में आ जाएंगे आप। क्या नाम है नर्सरी का? नाम बताओ। हम आए न्यू ग्रीन नर्सरी में, प्लांट नर्सरी जो सोनी अरीना है उसके सामने जो है वाटर टैंक है, उसके साथ ये नर्सरी है। तो आपको इस नर्सरी में हर तरह का प्लांट मिल जाएगा। पोट्री भी है, ये देखो पोट्री भी है। अगर आपने पोट्री खरीदनी हो तो ये पोट्री भी है, हर तरह की। बड़े से बड़ा, छोटे से छोटा, सारे गमले यहाँ अवेलेबल हैं। हैंगिंग पॉट्स भी हैं, ये देखो। और तुलसी जी का भी है। काफ़ी सुंदर पोट्री है ये देखो। और ये काफ़ी सुंदर नर्सरी है, जेन्युइन रेट है। विद्या पढ़ाई वाले भी हैं। ये क्या है? विद्या पढ़ाई वो क्या होती है? हम डालते हैं अपनी कॉफी में। सरू के? ये क्रिसमस है, ये क्रिसमस है। वो वाला होता है ये होते हैं क्रिसमस ट्री। ये वाला बड़े जेन्युइन प्राइस है। ऐसा भी नहीं है कि बहुत ज़्यादा रेट हो, नहीं, अच्छे रेट है। आप बार्गेन कर सकते हैं। तो विवेक कुमार तो बार्गेन करने में सबसे आगे है। मेरे से तो बार्गेनिंग कर ली भाई, माना नहीं। मान तो गए बेचारे। कितने दिए? पूरे लिए भाई ने। पूरे लिए? कोई बात नहीं, हमने नहीं, ज़्यादा नहीं बोला। दोबारा आएंगे तो फिर हम दोबारा और प्लांट्स लेंगे। लेकिन अच्छे प्लांट्स हैं, अच्छी नर्सरी है, काफ़ी बड़ी नर्सरी है। नई है, अभी नहीं खुली है। पहले नहीं होती थी ना। 1.5 महीना हुआ अभी बोलता। 1.5 महीने हुए। चलो ठीक है। चलो ठीक है गाइस, बाय बाय। हमारी शॉपिंग ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गई है। मैंने कुछ मिठाइयाँ बनानी है, उसके लिए मैंने कुछ लेना है बस, जो रॉ मटेरियल है, इंग्रेडिएंट जो है, उसके अलावा। आपको नर्सरी का टूर करा देती हूँ मैं। ये देखो, यार काफ़ी वैरायटी है प्लांट्स की, है ना। मैं नाली में ना गिर जाऊँ। तो बाय, टेक केयर। विवेक को जाना है वापस काम पे, मैं तो जाऊंगी घर, मेरा ऑफ है। आज था एक केस पर उसमें डेट पड़ चुकी है, तो मैं फ्री हूँ।